हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू इंग्लिश इज़ इजी विद विशाल। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको जैकोबियन एज से लेके रेस्टोरेशन एज का जो टाइम पीरियड है, जिसको हम लोग द एज ऑफ मिल्टन भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में बताऊंगा। अगर आपको एक अच्छी समझ चाहिए, एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग चाहिए अगर आपको इसके क्वेश्चंस के लिए, तो आपको इससे जुड़ी हुई जो मेरी वीडियो है वो भी देखनी पड़ेगी। तो फिर आपको इसके क्वेश्चंस बहुत ही ऑटोमेटिकली अपने दिमाग में सेट होते जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ से 50 क्वेश्चंस मैं आपको कराऊंगा। टेक अ पेन एंड पेपर एंड लेट्स स्टार्ट। हुज एज इज कॉल्ड द जैकोबियन एज। ओके, तो जैकोबियन वर्ड मैंने बताया था आपको उस वीडियो में कि जैकब वर्ड लैटिन वर्ड है, इसके लिए वर्ड बना है जेम्स। तो अब जेम्स वाले ऑप्शन हमारे पास हैं, जेम्स वन एंड जेम्स सेकंड। तो हमारा सही जवाब है यहाँ पे जेम्स वन। और ये चीज़ आपको याद रखनी है, देयर इज नो ट्रिक फॉर दैट। हु हेडेड द पुरैटन गवर्नमेंट फॉर्म्ड आफ्टर द एग्जीक्यूशन ऑफ चार्ल्स फर्स्ट। तो चार्ल्स फर्स्ट के बाद कौन आया था पद पे? तो सही जवाब है हमारा क्रॉमवेल। ठीक है, क्रॉमवेल वही आदमी है जो चर्चेस को, जो पुरैटन को काफ़ी लीड कर रहा था। ठीक है, तो इसकी वजह से वो किंग बना, काइंड ऑफ किंग बना। हु वॉज अपॉइंटेड द लैटिन सेक्रेटरी ड्यूरिंग द पुरैटन गवर्नमेंट। ओके, तो लैटिन सेक्रेटरी, तो ये इसका सही जवाब है ए मिल्टन। ठीक है, मिल्टन की उस टाइम पे बहुत इज्जत थी और मिल्टन लैटिन के बहुत अच्छे स्कॉलर थे। आगे देखते हैं। सैमसन ऑगोनिस्टस, ये एक तरह की पोएटिक प्ले है जिसको लिखा है मिल्टन ने। मिल्टन रोट एरियोपेजेटिका। तो ये एरियोपेजेटिका, टी आई है यहाँ पे, डबल टी हो गया बाय मिस्टेक। ठीक है, ये पहली बात तो पैम्फलेट था और इसमें क्या बताया गया है, तो यहाँ पे फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात की गई है। ये वर्ड याद रखिएगा, फ्रीडम ऑफ स्पीच, एरियोपेजेटिका। ये दोनों चीज़ों में लिंक बना लीजिए आप। ओके, कितनी बुक्स हैं पैराडाइज लॉस्ट में? सही जवाब है हमारा 12। पैराडाइज लॉस्ट में एडम और ईव कौन सी बुक में पहली बार मिलते हैं? ठीक है, तो ये क्वेश्चन है और सही जवाब है हमारा बुक 4th। आइडेंटिफाई द अथर ऑफ हुबिड्रास, बहुत इंपॉर्टेंट है यार, और ये कई बार पूछा गया हुआ है। सैमुअल बटलर। सैमुअल बटलर के 3-4 चीज़ें फेमस हैं, उसमें एक हुबिड्रास ही है। द टर्म मेटाफिजिकल स्कूल ऑफ पोइट्स who was first applied to Donne and his companion poets। और ये किया किसने था? तो हमारा सही जवाब है 9th का सी, डॉक्टर जॉनसन। क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग वॉज द अथर ऑफ रिलीजियो मेडिसी। काफ़ी रिपीटेटिव क्वेश्चन है ये और इसका सही जवाब है सर थॉमस ब्राउन। नेक्स्ट इज फेम इज द लास्ट इन्फर्मिटी of noble mind. In which poem of Milton does this line occur? 12th correct answer is C. Lycidas. Name the woman whom Samson Agonistus loved and who betrayed him. ठीक है, तो सैमसन ऑगोनिस्टस की क्या कहानी है? विकीपीडिया पे हल्का सा, बस एक आप हल्का सा ओवरव्यू ले लेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा आपके लिए। 13 डेलिया इज द करेक्ट आंसर, बी। मिल्टन बिकेम ब्लाइंड एट द एज ऑफ। ओके, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, दिमाग में हमेशा ये बात याद रखिएगा, दैट इज 44। लिसिडास इज अ पेस्टोरल एलेजी। व्हाट इज पेस्टोरल? कमेंट एंड आंसर मी। एलेजी रिटन बाय मिल्टन ऑन द डेथ ऑफ हिज फ्रेंड। तो लिसिडास किसकी याद में लिखा गया? तो हमारा सही जवाब यहाँ पे एडवर्ड किंग की याद में। हु सेज ऑफ मिल्टन दाउ सोल वॉज लाइक ए स्टार एंड ड्वेल्ट अपार्ट। तो ये बात किसने बोली है मिल्टन के लिए? और टू मिल्टन एक इनकी एलिजी है काइंड ऑफ। मिल्टन दाउ शुडस्ट बी लिविंग एट दिस आवर। ये लाइन बोल के कौन उनको बहुत ही पैशनेटली याद करता है? तो सही जवाब है अगेन वर्ड्सवर्थ। हाउ मैनी टाइम्स डिड मिल्टन मैरी। तो मिल्टन ने कितनी बार शादी की थी? और सही जवाब है भाई साहब 3 बार, सी। इन विच ईयर डिड ड्राइडन डाई है? तो हमारा सही जवाब यहाँ पे 1700। Dryden's essay of dramatic poesy is what it is. So correct answer is a critical treatise on dramatic art developed through dialogues. Dryden's essay of dramatic poesy develops through dialogues amongst 4 interlocutors. One of following is not one of those interlocutors. Identify him. तो वो कौन है? 21. The correct answer is C. Leslie. In Dryden's essay of dramatic poesy, Neander speaks of। तो नियंडर किसके बारे में बात करता है? सही जवाब है यहाँ पे मॉडर्न इंग्लिश ड्रामेटिक। विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ प्ले रिटन बाय ड्राइडन। और सही जवाब है यहाँ पे, देखिए, ऑल फॉर लव उन्हीं का है, कॉन्क्वेस्ट ऑफ ग्रेनाडा भी उन्हीं का है, टिरेनिक लव भी उन्हीं का है। तो हमारे पास सिंपल, बहुत ही आसान सा जवाब है 23rd
बी लव्स लेबर लॉस्ट। ये किसने लिखा है, जरा मुझे कमेंट में बताइएगा। ड्राइडेंस ऑल फॉर लव बहुत ही आसान क्वेश्चन है, और इसको भी आप लोग मेरी पिछली वीडियो में या फिर जब मैंने इसको ड्राइडेंट को डिस्कस किया था तो मैंने बताया था, अगर आपको याद हो तो बस मेरा एक मोटो ये होता है कि जब आपके सामने क्वेश्चन आए तो आपके दिमाग में तुरंत आंसर उसका क्लिक कर जाना चाहिए बिफोर आई टेल यू द करेक्ट। तो अगर ऐसा होता है तो समझ जाइए कि आपका लेवल हाँ बढ़ रहा है, मेरी वीडियोस देखने का, मेरे से कनेक्टेड रहने का फ़ायदा मिल रहा है। तो हमारा सही जवाब है एंटोनी एंड क्लियोपेट्रा। हु इज़ द ऑथर ऑफ द एसे ऑन ह्यूमन अंडरस्टैंडिंग, और सही जवाब है इसका सी जॉन लॉक। हु इज़ ऑथर ऑफ मिस्टर बैडमैन। ओके, तो जब इस तरह की बातें आएंगी तो आपको सिंपल सा जवाब यहाँ पे ढूंढ लेना है जो आपको फिलोसॉफिकल तरीके से चीज़ें सिखाएं, एलेगोरिकल तरीके से चीज़ें सिखाएं, तो वो कोई और नहीं जॉन बनियानी है। द सेंट्रल थीम ऑफ ड्राइडेंस द हिंड एंड द पैंथर इज, तो वो किस बारे में लिखते हैं, वो थीम क्या है इसकी, तो सही जवाब है रोमन कैथोलिज्म। ये मैंने डिस्कस किया हुआ है। ड्राइडन सेड इन वन ऑफ हिज क्रिटिकल ट्रीटाइज आवर नंबर्स versification were in their nonage till these two appeared. Okay, whom does Dryden refer in this observation? ठीक है, तो इस यहाँ पे वो किसकी बारे में बात कर रहे हैं, कौन से वो दो बंदे हैं, तो हमारा सही जवाब है यहाँ पे वॉलर एंड डेनहम। सैमुअल बटलर्स हुबिड्रास इज अ सटायर ऑन, so our correct answer here is Puritanism. One of the following works of John Bunyan is autobiographical. Which is it? So the correct answer here is C. Grace Abounding. Bunyan's The Pilgrim's Progress is what it is. Very simple. Correct answer is Allegory 31B. Author of play Venice Preserved. तो ये किसने लिखा है, कई बार पूछ लेते हैं, कई बार एग्जाम्स में ऐसा देखा है कि जिसके जो वर्क किसी ने भी का भी ध्यान ही नहीं गया हो उसका राइटर पूछ लेते हैं, और ये क्वेश्चन उनके लिए होता है जिनको सिलेक्शन लेना होता है। ठीक है, तो ये उसी टाइप का क्वेश्चन है। 32 करेक्ट आंसर इज थॉमस ऑटवे। Gather ye rose buds while you may. This is the opening line of a popular lyric written by Robert Herrick. Which of the following? तो भाई साहब, Counsel to Girls. Which of the following plays is written by William Congreve? कौन सा लिखा है उन्होंने, और शायद आपको याद रहा हो, मैंने बताया हुआ है The Way of the World. Which of the following plays is written by William Wycherley? और सही जवाब है हमारे यहाँ पे 35D The Country Wife. Which of the following was the author of the Ritz? और यहाँ पे सही जवाब है हमारा 36C Nathaniel Lee. Here is God's plenty. Okay. Who is Dryden referring to in this remark? तो किसके बारे में बात कर रहे हैं? Chaucer. The Fairy Queen, Divina Commedia, Pilgrim's Progress are alike in one respect. What is this? दे ऑल आर रिलीजियस पॉलिटिकल बाइब्लिकल एलेगोरीज। तो भाई साहब, अगर आपको सिर्फ पिलग्रिम्स प्रोग्रेस के बारे में इन्फॉर्मेशन अगर याद रही होगी पिछले क्वेश्चन से, ठीक है, और फेरी क्वीन में भी यही चीज़ है, डिवाइन कॉमेडी में भी यही चीज़ है, तो आपको समझ में आ गया होगा। सो हमारा सही जवाब है यहाँ पे ऑल आर एलेगरीज। वन ऑफ द फॉलोइंग रेस्टोरेशन प्ले राइट्स। ओके, एक चीज़ आप मुझे ज़रूर बताइएगा, एलेगरी की एक वन लाइनर डेफिनेशन आप मुझे अगर दे सकते हैं तो दे दीजिए, कॉमेंट में ज़रूर से कीजिएगा ये काम। One of the following restoration playwrights gave a happy ending to King Lear. अच्छा, तो एक बंदा है, उसने जब पढ़ी किंग लियर तो उसको पसंद नहीं आई, उसने उसको पॉजिटिव एंड के साथ, उसका हैप्पी एंडिंग के साथ उसको लिखा। 39 हमारा सही जवाब है नोहन टेट। द थिएटर्स वर क्लोज डाउन ड्यूरिंग द कॉमनवेल्थ पीरियड इन इंग्लैंड। तो ये बात मैंने आपको वीडियो में बताई हुई है कि पुरैटन्स को थिएटर पसंद नहीं थे, वो लगता था कि ये समाज को गलत रास्ते पे ले जा रहे हैं, और इसमें बहुत ज़्यादा हाथ किसका था, चर्चेस का। तो चर्चेस के आदेश पे ये काम किया गया। तो इन विच ईयर दे वर रीओपेंड, तो वो कौन सा साल था जब ये दोबारा खोला गया, तो इस चीज़ को आपको याद रखना है 1660C। द एज ऑफ रेस्टोरेशन इज कॉल्ड बिकॉज इज सो कॉल्ड बिकॉज वन ऑफ द फॉलोइंग वॉज रेस्टोर्ड टू द इंग्लिश थ्रोन। तो वो कौन सा बंदा है जिसको दोबारा से रिस्टोर करके किंग बनाया गया, तो हमारा सही जवाब है यहाँ पे 41B चार्ल्स सेकेंड। There are 4 interlocutors in Dryden's dramatic essay of dramatic poesy. Which of them represent Dryden? तो उनमें से कौन है जो ड्राइडन को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, और यहाँ पे सही जवाब है Neander C. Here lies my wife, let her rest. Now she is at rest and so am I. This was a proposed epitaph to be engraved on the tomb of his wife. Who was this poet? So the correct answer here is C. John Dryden. Dryden's The Medal is a personal satire on,
तो ये किसके लिए लिखा था? 44 करेक्ट आंसर इज सैफ्ट्सबरी ए। विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ कैवेलियर पोइट? तो कैवेलियर पोइट कौन है? मैं बहुत जल्दी एक वीडियो में बता दूंगा आपको। 45 करेक्ट आंसर इज ए, रिचर्ड लवलेस। विच ऑफ द फॉलोइंग इज हेल्ड एज द फादर ऑफ इंग्लिश क्रिटिसिज्म बाय डॉक्टर जॉनसन? सो अवर करेक्ट आंसर हियर इज 46 सी, ड्राइडन। नेम द मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरोलाइन पोइट? तो कैरोलाइन पोइट में सबसे इंपॉर्टेंट अगर किसी का नाम कहा जाता है तो भाई साहब रॉबर्ट हैरिक ही है यहाँ पे। द रेस्टोरेशन मार्क्स द रियल मूवमेंट ऑफ बर्थ ऑफ आवर मॉडर्न इंग्लिश प्रोज। हु मेक्स दिस ऑब्जर्वेशन? तो ये बात किसने बोली है? 48 करेक्ट आंसर इज सी, मैथ्यू आर्नोल्ड। सैमुअल पेपीज, मैंने बात की है इनके बारे में, उस वीडियो में ज़रूर देख लीजिएगा। डायरी उनकी बहुत ही फेमस थी और इनके साथ एक बंदा और था जिसकी डायरीज बहुत फेमस थी। ज़रूर मुझे कमेंट में बताइएगा आप अगर आपको याद हो तो, ठीक है। वो दो बंदे सिर्फ डायरीज के लिए ही फेमस हुए। वॉज रिटन इन कोडेड लैंग्वेज, व्हेन वॉज इट डिसाइफर्ड? तो डिसाइफर मतलब करना होता है जब आप किसी चीज़ को डिकोड कर लो और पढ़ लो, तो उसको बोलते हैं डिसाइफर करना। तो उस कोड लैंग्वेज को कैसे डिसाइफर कब डिसाइफर किया गया? 49 आवर करेक्ट आंसर इज डी, 1825। जिमरी बहुत इंपॉर्टेंट है। ड्यूक ऑफ बर्किंघम इज अ कैरेक्टर दैट अपीयर्स इन ड्राइडन्स। तो ड्राइडन हल्का सा मजा लेते हुए, मजाक उड़ाते हुए एक कैरेक्टर डाला था जिमरी, वो कि ड्यूक था बर्किंघम का। तो ये कैरेक्टर आता है हमारा एब्सोलम एंड एक्विटोफेल में, जो कि एक तरह का सटायर है, ठीक है। ड्राइडन अपने किंग से का थोड़ा सा नाराज़ हो गए थे उस टाइम के, तो उन्होंने ये लिखा था। तो ये वीडियो थी, आई होप कि आपको पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्वेश्चंस को रिवाइज करते रहिएगा, खूब पढ़िएगा, मन लगा के पढ़िएगा और बहुत मेहनत कीजिएगा। थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू ऑल।